ऑटो रिक्शा को मैंने मार के तोड़ दिया है। मारो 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 थोड़ा मारो और मारो और मारो टूट गया। मैंने ऑटो रिक्शा को मार के तोड़ दिया एकदम अलग अलग कर। ये है जेसीबी एकदम न्यू जेसीबी है और बहुत सारे टॉयज हमारे पास हैं। डंपर ट्रक है और वाइट कलर की मारुति है और है डंपर ट्रक। ये जेसीबी को हम चलाएंगे और चलते हैं इसको ठीक घुमा लिए हैं। वाह चलो लेके चलते हैं इसको अब आगे लेके चलते हैं देखते हैं। अरे क्या है? अरे कुछ है लगता है, निकालते हैं इसको देखते हैं क्या है यहाँ पे। ओहो कुछ है। वाह क्या है ये? क्या है? कुछ तो है। वाह ये हैमर मुझे मिल गया। अब इस हैमर से इस हैमर से अब मार दूं क्या इसको? चलो नहीं ऑटो तोड़ते हैं मारते हैं टूट गया नहीं टूटा मारो मारते हैं और जोर से। इसको हमने इसलिए तोड़ा है क्योंकि ये जेसीबी को चलने नहीं दे रहा था। मारते हैं तोड़ते हैं मारते हैं इसको और तेज मारते हैं। टूट गया खंडे कर दिया मैंने मार कर इसको खंडे कर दिया। वाह अलग हो गया, देखो अलग हो गया। और देखो ये है डंपर, इसको भी मारते हैं मार दिए। देखो तोड़ दिया मैंने मार के तोड़ दिया और इसको भी तोड़ दिया। और देखो इसका पहिया व्हील जो है इसका देखो अलग अलग खंडे तोड़ दिया मैंने। इसको भी मार कर तोड़ दिया है क्योंकि ये जेसीबी को चलने नहीं दे रहा था। तो टॉयज हमने तोड़ दिया है मार कर। चलो देखो ये ऑटो टूट गया बिखर गया खंडे हो गया। और वाइट कलर नो यार ये क्या कर रहे हो? मर जाएगी यार मर जाएगी। नो यार ओहो गाइस देखो पीकॉक कैसे हो गया। इसको ठीक करते हैं। ओहो इसके मोर का जो पंख देखो, पीकॉक का पंख इधर उधर हो गया। चलो इसको ठीक करते हैं। ये लगता है मर गई कि नहीं, देखते जिंदा है। अरे वाह जिंदा है, ये तो जिंदा है। हमने समझा कि मर गई होगी। नहीं गाइस बहुत खुशी की बात है कि पीकॉक जिंदा है, चल रही है। वाह और वाइट कलर की मारुति से लड़ गया। एक्सीडेंट हो गया ये तो। चलो इसको साइड करते हैं। चलो इसमें अब ये डंपर ट्रक मिला, इसमें हम रेत को भरते हैं। जैसे इसको रेत में भरते हैं इसको। वाह अब जेसीबी लाते हैं और जेसीबी से उसमें रेत को भरते हैं। लोड करते हैं रेत को, देखते हैं। वाह हो रहा है, जेसीबी लोड कर रहा है। देखो गाइस देखो लोड कर रहा है। वाह और इस चैनल को आप सब्सक्राइब करते रहिए। जितने लोग वीडियो देख रहे हैं इसको सब्सक्राइब करो, जल्दी से सब्सक्राइब करो। मैंने न्यू वीडियो लाना है और अच्छे लाना है। चलो देखो जेसीबी भर रहा है भरते जा रहा है चलो देखो ओवरलोड हो गया। वाह लोड हो गया। इसको साइड लेकर चलते हैं। चलो इसको अब गिराते हैं, नीचे गिर रहा है। चलो जब तक गिर रहा है आप चैनल को सब्सक्राइब करो, जल्दी करो, जल्दी सब्सक्राइब करो, करते रहिए आप लोग करो। अरे वाह चलो देखो रेत सब गिर गया है। ओहो इसको पूरा खाली कर देते हैं, खाली हो गया। साइड ले जाते हैं, चलो इसको साइड कर देते हैं। वाह वाइट कलर का हेलीकॉप्टर देखो चल नहीं रहा है क्या? अरे रुक जा रहा है। चल चलो लेके चलते हैं इसको। उड़ाते हैं। ये क्या है? अरे ये डॉल को लेकर उड़ गया यार। ओहो ये डॉल को लेकर उड़ गया। ये तो अभी रोना स्टार्ट कर देगी। ओहो रोने लगी यार, ये देखो रोने लगी। हेलीकॉप्टर वाइट कलर का हेलीकॉप्टर जो है ट्वाइस जो डॉल है इसको लेकर उड़ गया है। देखो ओह अब इसका भाई रोएगा, अब इसको भाई इसको बचाएगा। देखते हैं
कौन बचाता है, इसका भाई बचाता है कि नहीं। ये है डॉल का भाई, हेलीकॉप्टर में बैठ गया है, अब जा रहा है इसको ग्रीन हेलीकॉप्टर से बचाने के लिए जा रहा है। देखो जा रहा है वो, बचाने के लिए जा रहा है। अरे वाह, मारो मारो मारो, ये लेकर भाग गया था डॉल को, मारो मारो। वाह देखो डॉल को आ गया है। चलो अब इसका भाई जो है जा रहा है इसको बचाने। वाह फाइनली डॉल का जो भाई है, ब्रदर, बचा लिया इसको। देखो बेबी हंसने लगी। वाह ये वाइट कलर का हेलीकॉप्टर यही लेकर भाग गया था वो स्कूटर। ओ गिर गया स्कूटर। चलो इसको चलाते हैं, देखते हैं वो उड़ाते हैं कहाँ जाता है। गिर गया चपक से पानी में। रेड वाली कार को लेकर चलते हैं। अरे यार ये भी गिर गई, पानी में गिर गया, ये भी स्कूटर भी गिर गया, दोनों। इसको लेकर चलते हैं, देखते हैं क्या होता है। चलो यार ये भी गिर गया, ये भी पानी में गिर गया। चलो ट्रेन को लेकर चलते हैं, मेट्रो ट्रेन, देखते हैं इसका क्या होता है। जा रही है। ओह ये भी गिर गई। येलो कलर की कार को लेकर चलते हैं, देखते हैं क्या होता है। इसका गिरते है नहीं गिरती है इसका। ओह यार वो भी गया। ओहो सब टॉयज इसमें देखो पानी में गिर गए हैं सब।